बारिश के रुकने के कारण बरगी डैम के 3 जो गेट खुले थे उन्हें बंद कर दिया गया है। मतलब अब बरगी डैम के सभी गेटों को बंद कर दिया गया है। जानकारी के अनुसार बरगी डैम प्रबंधन ने यह निर्णय डैम के कैचमेंट एरिया में पानी के शिथिल होने के कारण लिया है। कुछ समय पहले हो रही लगातार बारिश से बरगी डैम के 19 गेटों को 3.94 मीटर की ऊंचाई तक खोला गया था। फिलहाल अब सभी गेट बंद हैं।